तो हेलो गाइस, कैसे हो? चलो भाई देखो अब मैं क्या करता। अरे देखो ना, वो कैसे खिस रहे हो अपने पास। देखो देखो उसका, अरे उसका बुक्स देखो, उसका छाती में लग गया वो का। मजा आ गया था शायद। बोल बोल, ये टाकला मादरचोद, मजा आया कि नहीं? साला हरामखोर भोसड़ी के बच्चा, तो जाना लेग पीस खाने के लिए इसका लेग में क्यों पड़ा है? अरे देखो ये भी, उसका लेग भी टेक देता है, देखो ना। अरे ये टाकला भोसड़ी बड़ा कमजोर लेग पीस है इस मुर्ख को पटक ही छोड़ेगा। चल हम जाते हैं यार, ऐसे नहीं देख पाएंगे।